बेआईन कप सिरप कारोबार उपरे बलांगीर पुलिस चढ़ाऊ 1700 बोतल कप सिरप जबत घटना 18 जन गिरफ। कप सिरप चालाण रे व्यवहृत 3टी बाइक सह 2टी कार जबत होईछि। सेमानक मध्यरु चालाण रे सामिल 8 जन एवं व्यवसाय करुथिबा 10 जन को गिरफ करिछि बलांगीर पुलिस। बेआईन कप सिरप कारोबार उपरे बलांगीर पुलिस चढ़ाऊ जेभଳି भाबरे बलांगीर प्रतिनिधि मध्य पूर्व बुलेटिन रे सूचना रखुथिले पार्वण ऋतु आसीछि। पुलिस गोटे प्रकार एक्टिव मोड को आसीछि। अपराधी एवं अपराधमूलक कार्यकलाप उपरे रोक लगाइबा पई पुलिस वर्तमान एक्शन मोड रे। कटकर सप्लायर ये मानन को सप्लाई करूछु तो हमें ताको फॉलो करिथिलो से फॉलो भीतर एटा ऑलमोस्ट 1719 बोतल्स कप सिरप तत्सहित दीटा बड़ा गाड़ी 2 व्हीलर्स और टोटल 18 लोकन को हमें एप्रिहेंड करिछु। से 18 भीतर दीटा सप्लायर अछंती से दीटा सप्लायर को भी एप्रिहेंड करा हिची। तत्सहित जो बाकी तांकर सोर्स रहिबो ता पर्यंत भी हमर इन्वेस्टिगेशन चली कोठू रे कना सप्लाई बेंगल पटे जो आसुची से कंपनी रो भी ना सर्टेन ही सारी तो ये भीतर हमारा एसडीपीओ तथापि तांकर टीम बहुत भल काम करिसंती।